السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا وقال تعالى كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر ذمہ داران جمعیت اہل حدیث بنگلور ذمہ داران مسجد چار مینار علماء کرام میرے بزرگوں اور بھائیوں اللہ تبارک و تعالی نے اپنی ایک سنت بنائی ہے کہ اس دنیا میں انسانوں کو ہمیں اور آپ کو جب اس نے امتحان کے لیے بنایا پیدا کیا یہاں اللہ کے مطلوب اس کی توحید کی تعلیم بھی موجود ہے فطرت میں بھی اور آیات بھی اس کی نشانیاں اور دلیلیں بھی موجود ہیں اور اس کے مقابلے میں دوسروں کی عبادات توحید کی مخالفات بھی موجود ہیں اس تناظر میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی ایک سنت ہے کہ بندوں کو اس وقت تک قابل گرفت اور عذاب کے لائق قرار نہیں دیتا جب تک کہ ان کے خلاف حجت پوری نہ کر دے رسلا مبشرین و منذرین لئلا یکون للناس علی اللہ حجۃ بعد الرسل اللہ تعالیٰ نے رسولوں کو بشارت دینے والا اور ڈرانے والا بنا کر بھیجا کہ نیک لوگوں کو بشارت دیں کامیابی کی جنت کی انعامات کی بروں کو ڈرائیں اور ان کو دھمکی دیویں بتا دیں کہ تمہارا انجام اچھا نہیں ہوگا اگر اسی پر گزر گئے کیوں اللہ نے ایسا کیا لِأَلَّا يَكُونَ لِلنَّاسِ عَلَى اللَّهِ حُجَّتُمْ بَعْدَ رَسُولِ تاکہ لوگوں کے پاس رسولوں کے آ جانے کے بعد اللہ کے مقابلے میں خلاف میں کوئی حجت کوئی عذر نہ رہ جائے لہذا ہمارے کھانے پینے کی ضرورت جسم اور شریر کی ضروریات سے بڑھ کر پروردگار نے ہماری روح کی ضرورت کا انتظام فرمایا ہدایت کی شکل میں اور اس کے لیے حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تک نبوت و رسالت کا سلسلہ جاری فرمایا اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں اپنی بہت ساری نعمتوں کے درمیان ارشاد فرمایا لَقَدْ مَنَّ اللَّهُ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ اِذْ بَعَثَ فِيهِمْ رَسُولًا مِنْ أَنفُسِهِمْ اللہ نے مومنوں پر یہ احسان کیا بے شمار نعمتیں ہیں اللہ کی لیکن جس احسان جس نعمت کو بطور احسان پروردگار نے ذکر کیا وہ رسول کی بعثت ہے کہ اللہ نے احسان کیا مومنوں پر کہ ان کے درمیان انہی کے جنس سے ایک رسول مبعوث فرمایا رسول بھیجا یہ اللہ کی سب سے بڑی نعمت جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت اور آمد کائنات کے لیے سب سے بڑی نعمت ہے آپ نے اپنے 23 سالہ دور نبوت میں قرآن کو پورا کا پورا امت کے سامنے بلکہ پوری کائنات کے سامنے پیش کیا اور اللہ نے بتایا کہ یہ قرآن اس لیے نازل کیا گیا ہے آپ کو کہ لے تن زیرا بہی کہ آپ اس کے ذریعے سے آپ یہ کہہ دیں لے ان زیرا کم بہی ومن بلغ کہ اس قرآن کے ذریعے سے میں تم تمام لوگوں کو ڈراؤں انجام بد سے اللہ تبارک و تعالیٰ کے عذاب سے تم کو ڈراؤں اور ہر اس شخص کو ڈراؤں
جس تک یہ قرآن پہنچے ومن بلغ, اہل علم نے اس کی تفسیر کرتے ہوئے ارشاد فرمایا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے سے لے کر قیامت تک ہر زمانے اور ہر علاقے کے لوگوں کے لیے یہ جملہ ہے کہ قرآن کو کی تعلیمات جہاں جہاں پہنچے گی سب کو ڈرانے کا فریضہ اللہ کے رسول کی طرف سے ادا کیا جا رہا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی حیات طیبہ میں اس کائنات کو ایک کامل دین دیا. ہم یہ جملہ کہتے ہیں تو آپ اور ہم بارہا اس کو دہراتے ہیں کہ دین اسلام کامل و مکمل ہے. یہ کوئی چھوٹی موٹی بات نہیں ہے, سادہ سا جملہ ہم دہراتے رہتے ہیں, لیکن اس ایک جملے کو اگر آپ غور سے پرکھیں اور یہ دیکھیں کہ ہم اسلام کے بارے میں کہہ رہے ہیں یہ مکمل ہے, اس کے مقابلے میں دنیا میں بہت سارے مذاہب, ادیان, افکار, ازم پائے جاتے ہیں. کمپیریزن کریں, موازنہ کریں کہ کیا دین اسلام کے مقابلے میں کوئی اور دین یہ دعویٰ کر سکتا ہے کہ ہمارا یہ دین مکمل ہے, انسان کے تمام مسائل کا حل اور اس میں رہنمائی پیش کرتا ہے؟ اگر میں اس موضوع پر اس کی تفصیل میں جاؤں تو کافی وقت چلا جائے گا, لیکن وہ میرا موضوع نہیں ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک مکمل دین دیا. جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پیشاب پاخانے کے آداب بھی بتائے, موچ کاٹنا چاہیے, داڑھی چھوڑ دینا چاہیے, بغل کے بال اکھیڑنا چاہیے, زیر ناف بال کو لوہے سے مرد ہو یا عورت صاف کرنا چاہیے, ناخون تراشنا چاہیے, مسواک کرنا چاہیے, سونے کے آداب کیا ہیں, کھانے کے آداب کیا ہیں, یہاں سے لے کر عقائد تک کوئی چیز جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے چھوڑی نہیں. اور آپ نے ایسا واضح کامل دین بیان فرما دیا کہ ارشاد فرمایا ترکتکم علی المحجۃ البیضاء, میں نے تم کو ایک واضح اور روشن شاہراہ پر, صاف ستھرے راستے پر چھوڑا ہے. لیلہا کنہارہا, اس کی رات بھی دن کی طرح روشن ہے. کوئی یہ نہیں کہہ سکتا کہ ہمیں دین کی باتیں سمجھ میں نہیں آ رہی ہیں. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات ہمارے لیے پیچیدہ ہیں, قابل فہم نہیں ہیں, اختلافات ہوتے ہیں تو یہ معلوم کرنا مشکل ہے کہ حق کیا ہے, سچ کیا ہے, یہ کوئی نہیں کہہ سکتا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اگر کوئی کہے گا تو قرآن کے کئی ارشادات, کئی احادیث اور اس فرمان کا وہ انکار کر رہا ہے کہ رسول فرما رہے ہیں کہ اس کی رات بھی دین کی طرح روشن ہے. لا یزیغ عنہا الا ہالک, اس سے وہی منحرف ہوگا, ہٹے گا جو ہلاکت میں پڑنے والا ہے. صاف ستھرا راستہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دیا گیا, اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا یہ قرآن آپ پر نازل کیا گیا تاکہ آپ لوگوں کے سامنے بیان کریں. آپ نے اپنے اقوال سے, افعال سے قرآن کی تعلیمات کو مکمل کر کے دکھایا. پوری انسانی تاریخ کی سب سے کامل اور جامع ترین شخصیت جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. دنیا میں کوئی انسان, یہاں تک کہ انبیاء کرام کی زندگی بھی, انسانوں کے پاس تاریخی اعتبار سے معتبر ذرائع سے محفوظ نہیں ہے. حضرت عیسیٰ علیہ السلام والسلام, حضرت موسیٰ علیہ السلام, حضرت عیسیٰ کے ماننے والے سب سے زیادہ ہیں. انسائکلوپیڈیا آف برٹانیکا کے عیسائی مصنفین اور پادری یہ اعتراف کرتے ہیں کہ اگر کوئی شخص حضرت عیسیٰ علیہ السلام والسلام کی زندگی پر کی تحقیق کرنا چاہے اور یہ جاننا چاہے کہ آپ نے زندگی میں کیا کچھ کیا, تو بہت محنت و کوشش کے بعد اسے حضرت عیسیٰ علیہ السلام والسلام کی زندگی کے صرف 50 دن ملیں گے, جو کہا جا سکتا ہے کہ یہ تاریخ معلوم ہوتی ہے, زیادہ سے زیادہ 50 دن. حضرت موسیٰ علیہ السلام کی زندگی کے بارے میں دیکھیے, توریت, انجیل اور تاریخ ان کے کئی گوشوں اور کئی مرحلوں سے خاموش ہے, اس کی تفصیلات پیش نہیں کرتی کہ ان کے معاملات اپنی بیوی کے ساتھ کیسے تھے, تجارتی امور میں کیا تھے, تور پر جانے سے پہلے کی تفصیلات کیا ہیں, اور دنیا کے بہت سا اور زندگی کے اور کئی گوشے. صرف جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ اور سیرت مبارکہ ایسی ہے کہ آپ نے جس دن سے ولادت پائی اور جس دن وفات پائی, پوری زندگی کے ہر دن کے واقعات تاریخ کی پوری روشنی میں ہیں. کب آپ کے ساتھ کون سا معاملہ پیش آیا, بچپن کیسے گزرا, جوان کیسے ہوئے, کس کے ساتھ ملاقات ہوئی, کب سفر کیا, کب نبوت ملی, کب شادیاں ہوئی, کب کون سی آیت آپ پر نازل ہوئی, قرآن کے نزول کا سلسلہ کب سے شروع ہوا, کب تک رہا, کب کون سی جنگ ہوئی, کون سے معاملات ہوئے, کون سے معاہدے ہوئے, ساری تفصیلات تاریخ کی روشنی میں. یہ کیوں ہے, ایسے ہی ہے, یہ اللہ کا انعام ہے. کیوں ہے؟ اس لیے کہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کوئی نبی آنے والا نہیں. آپ نے فرمایا حدیث میں کہ میرے بعد کوئی نبوت نہیں ہے, تمہارے بعد کوئی نئی امت نہیں ہے. جب آپ کے بعد کوئی نبی نہیں آنے والا
और मैंने शुरू में बताया कि यह अल्लाह की सुन्नत है कि लोगों पर हुज्जत पूरी करता है परवरदिगार, कि कोई ये उज्र ना पेश कर सके कयामत के दिन के हमें शरीयत नहीं मालूम थी, तौहीद का इल्म नहीं था, हकीकत और सच्चा दीन मालूम नहीं था, इसलिए हम बाप दादा के तरीके पर चल गए, माहौल को इख्तियार कर लिया, फरा और फला इज़म को ले लिया, हमारी अकल ने यह कहा हमने मान लिया, ये उज्र कयामत के दिन अल्लाह के यहां नहीं चलेगा और इस बुनियाद पर कोई कामयाब नहीं हो सकता। अल्लाह ताला हुज्जत पूरी करता है। अब जब नबूवत का सिलसिला थम गया, खत्म हो गया जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लम की रिसालत पर, तो जरूरी था कि आपकी नबूवत कयामत तक महफूज रहे और लोगों पर हुज्जत पूरी होते रहे। और ये खुद रब्बुल आलमीन ने कुरान में मुख्तलिफ मकामात पर पढ़ा, जिसमें से एक आयत मैंने पढ़ी, तबारक अल्लज़ी नज़्ज़ला अल-फुरक़ान, बाबरकत है वो जात, अल्लाह की जात बाबरकत है जिसने फुरकान को, हक व बातिल में फर्क करने वाले को कुरान को नाजिल फरमाया, अला अब्दी ही अपने बंदे पर जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लम पर, क्यों नाजिल फरमाया, लियकूना लिल आलमीना नजीरा, ताकि वो तमाम जहानों के लिए डराने वाले बन जाए। जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लम तो अपने दौर में अपनी जिंदगी गुजारी और नबी करीम सल्लल्लाहु अल्लाह तबारक व तआला का वक्त मुकर्रर आया, आप इस दुनिया से रुखसत हो गए। अब लिल आलमीना नजीरा आप कैसे बने, हमार सल्ला का इला रहमत लिल आलमीन, तमाम जहानों के लिए रहमत आप कैसे बनेंगे, वो इस तरह से कि अल्लाह तबारक व ताला ने आपकी आप पर नाजिल किया हुआ कुरान, कुरान की बयान की हुई आपकी तफसीर, वो चाहे कौल की शक्ल में हो, फेल की शक्ल में हो, अमल और मामलात की शक्ल में हो, जिसको हम सुन्नत और अहादीस कहते हैं, इसको अल्लाह तबारक व ताला ने महफूज बना दिया और इसका जिम्मा लिया। कुरान में बयान किया, इन्ना नहनो नज़्ज़लन ज़िक्र व इन्ना लहू लहाफिज़ून, हमने अज़्ज़िक्र को, कुरान और कुरान की तफसीर को नाजिल किया और हम ही इसकी हिफाजत करने वाले हैं। यह हिफाजत अल्लाह ने कैसे की, फरिश्तों से कहा इसकी हिफाजत करो, किसी किताब में लिखकर इसको महफूज बना दिया कि किसी खजाने की तरह किसी अलमारी में बंद हो, मुकफ्फल हो, इस तरह अल्लाह ने महफूज किया नहीं। इसके लिए अल्लाह तबारक व तआला ने अपने कुरान के जरिए से उम्मत मोहम्मदिया को, जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जरिए पहले मुखातबीन सहाबा कराम और उनके बाद उनकी नस्लों को खिताब करके कहा, कुन तुम खैरा उम्मतिन उखरिजतना, तुम खैरे उम्मत हो, बेहतरीन उम्मत हो, जो लोगों के लिए बर्पा की गई हो, पूरी दुनिया की जिम्मेदारी है तुम पर, उम्मत मोहम्मदिया पर, जो लोगों को नेकी का हुक्म देते हैं, देंगे बुराई से रोकेंगे। यह कुरान का इरशाद पूरी उम्मत मोहम्मदिया के लिए कयामत तक है। जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लम ने इस इरशाद और ऐसे कई इरशादात की रोशनी में, मैं तमहीदन ये बात कह रहा हूं, इसलिए तफसील में नहीं जा रहा हूं, कि यह हुक्म कुरान और हदीस में कई जगह दिया गया। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजतुल विदा के मौके पर इंतहाई कीमती बयानात और खुतबा बयान करने के बाद कहा, फलयुबल्लिग शाहिदुल गायब, जो हाजिर है गायब को पहुंचा दे, यह सिलसिला कयामत तक चलता रहेगा। अल्लाह के रसूल सल्लम के सामने मौजूद सहाबे कराम थे, अब उन्होंने जब गायबीन को पहुंचाया अपने शागिर्दों को, ताबेईन को, तो वो उनके लिए हाजिर थे, ताबेईन के शागिर्द उनके लिए गायब थे, उन तक पहुंचाना है। ये सिलसिला कयामत तक जारी रहेगा और जारी है, और यही अल्लाह का इंतजाम है। और इस इंतजाम की रोशनी में जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक हदीस बयान की जो आपने बहुत मर्तबा सुनी है और उसकी तशरीहात भी सुनी होगी, बुखारी और मुस्लिम में मुख्तलिफ अल्फाज से हजरत मुआविया रजी, अमीर मुआविया रजी अल्लाह तआला अन्हु रावी हैं एक रिवायत के, उसमें आपने फरमाया कि जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लम फरमाते हैं, ला तज़ालु साइफ़तु मिन उम्मती, मेरी उम्मत का एक तबका मुसलसल कंटिन्यूसली, ला तज़ाल का माना है बगैर किसी गैप के, मुसलसल ज़ाहिरीन अलल हक, बाद रिवायतों में मंसूरीन अलल हक, हक पर गालिब रहेगा, कायम रहेगा, हक पर उसकी मदद की जाएगी, वो हक पर कायम रहे इसके लिए मदद की जाएगी, मंसूरी ना हलक, मंसूरी ना अल हक के, ला यज़ुर्रहुम मन खज़लहुम वला मन खालफहुम हत्ता याती अमरुल्लाह, जो इनकी मुखालफत करेगा और जो इनकी मदद को छोड़ देगा वो इनको नुकसान नहीं पहुंचा सकेगा। नुकसान पहुंचना एक चीज है, अल्लाह की तरफ से आजमाइशों का आना दूसरी चीज है। आजमाइशें नुकसान नहीं है, अल्लाह की नेमत है, इससे बंदे के दर्जात बढ़ते हैं। जो जितना ज्यादा ईमान वाला है उसको उतनी ज्यादा आला किस्म की आजमाइश में मुब्तला किया गया, जैसा कि आप जानते हैं अंबिया-ए-कराम को सबसे ज्यादा आजमाइश में मुब्तला किया गया।
तो जो इनकी मदद छोड़ देगा, जो इनकी मुखालफत करेगा, वो इनको नुकसान नहीं पहुंचा सकेगा। ये हक पर कायम रहने वालों के लिए जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लम की तरफ से बहुत बड़ी तसल्ली है, बहुत बड़ी खुशखबरी है कि हमें अगर हक पर हम कायम हैं तो मुखालिफिन की कसरत की वजह से हमें घबराना नहीं चाहिए। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की यह गारंटी जमानत है कि मुखालिफिन हमारा अगर हक पर है तो नुकसान नहीं पहुंचा सकेंगे, यहां तक कि कयामत आ जाएगी। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का यह इरशाद करे, कयामत तक एक गुरोह, एक ताइफा, वो चाहे ताइफा छोटी तादाद में ही क्यों ना हो, अक्सरियत और अकलियत हक व बातिल की दलील नहीं हुआ करती, एक ताइफा कायम रहेगा। कौन सा वो ताइफा होगा जो हक पर कायम रहेगा? हक क्या है? कुरान हदीस सहाबा का तरीका, जैसा कि बहुत सी दलीलें हैं, उसमें मैं नहीं जाता, ये हक है। कौन सा गुरोह इस पर कायम रहेगा? हज़रत इमाम बुखारी रहमहुल्लाह फरमाते हैं, इमाम तिर्मिजी ने अपने उस्ताद इमाम बुखारी से नकल किया कि मेरे उस्ताद अली इब्ने मदीनी, बहुत बड़े मुहद्दिस, इमाम जरह तादील, इमाम बुखारी कहते हैं उनके बारे में, मस्तसगर तो बेनफसी इल्ला अमामा, मैंने अपने आप को अगर किसी हदीस के मामले में कमतर समझा, छोटा समझा, तो ये इब्ने मदीनी है, अली इब्ने मदीनी। अली इब्ने मदीनी कहते हैं कि हुम अहलुल हदीस, इस हदीस की तशरीह में कहते हैं कि जो ताइफा हक पर कायम रहेगा वो अहलुल हदीस है, कयामत तक कायम रहेगा। अगर मैं कहूं कि ये एक जुमला जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अपने दौर से लेकर कयामत तक के लोगों की तारीख अहले हदीस बयान कर दी तो गलत नहीं होगा कि हक पर कायम रहने वाला, अब हक पर कायम रहने के लिए जिन कुर्बानियों की जरूरत है, उसको सीखने की जरूरत है। हक क्या है? कुरान हदीस। तो कौन सा हक होगा जो कुरान हदीस पढ़ेगा, पढ़ाएगा, कुरान हदीस पर अमल करेगा, कुरान हदीस की दावत देगा, कुरान हदीस को वैसे मानेगा अकीदे में, इबादत में, मामलात में, अखलाक में, जैसे सहाबाए कराम ने माना था। ये जो जुमले मैं कह रहा हूं ये कुरान और हदीस की बातें हैं, मनहजे सलफ की तशरीह में आपने सुना होगा अहले इल्म से कि कुरान कहता है ईमान वैसे लाओ जैसे तुमने लाया, सहाबा कराम ने लाया, साबिकून अव्वलून और मुहाजिरीन अंसार की तारीफ करके कहा कि जो कामयाब वो होने वाले हैं जो इनकी इत्तबा करने वाले हैं। तो इनके तरीके पर जो कायम है वो अहले हक हैं। अली इब्ने मदीनी कह रहे हैं वो अहलुल हदीस हैं। इमाम अहमद बिन हंबल रहमहुल्लाह ने इस हदीस की तशरीह में कहा, इल्लम यकूनू अहलुल हदीस फला अदरी मन, अगर ये तबका अहलुल हदीस का नहीं है तो मैं नहीं जानता कि वो कौन है। क्या शानदार अंदाज में बयान किया कि हक पर कायम रहने वाला गुरोह अगर अहलुल हदीस नहीं है तो फिर मुझे नहीं पता। ऐसे इमाम को अहले हक की तलाश में कोई दिक्कत थी? दलाइल की कोई कमी थी? शऊर व फहम की कमी थी? वो कहना ये चाह रहे हैं कि बस यही अहलुल हक है। तो मैं ये अर्ज करना चाहता हूं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये इरशाद और अल्लाह तबारक व तआला का वो फरमान कि हम इस जिक्र को नाजिल करके इसकी हिफाजत करने वाले हैं, इन दोनों को मिला लीजिए कि अल्लाह ने जिक्र की, कुरान और हदीस की हिफाजत कैसे की पूरी इंसानी तारीख में, इसकी हिफाजत को भी एक बंदों के, एक इंसानों के लिए एक इम्तिहान बना दिया कि कौन है जो कुरान और हदीस को सीखने, सिखाने, दूसरों तक पहुंचाने का हक अदा करने की जिम्मेदारी लेता है। जिन लोगों ने इसकी जिम्मेदारी को कबूल किया वो नबवी मिशन पर काम कर रहे हैं, अल्लाह तबारक व ताला के वादे को पूरा करने के लिए अल्लाह तबारक व ताला के मुकरर किए हुए, मुंतखब किए हुए बंदे हैं कि अल्लाह ने कहा कुरान और हदीस की कयामत तक हिफाजत करूंगा और इन बंदों को तौफीक दी कि इन्होंने खड़े होकर कुरान और हदीस को इख्तियार किया और इसकी हिफाजत करके दुनिया तक पहुंचाने का बीड़ा उठाया। इसके रास्ते में जो कुर्बानियां हो रही की जरूरत पेश आ रही है, वक्त दिया, सलाहियतें दी, दौलत खर्च की, मेहनत की, दुश्मनों की मुखालफत को झेला, मुखालिफिन ने मुखालफत की तो उसका रद्द किया, बादशाह वक्त ने अगर मसलक सलफ की मुखालफत की तो उसके सामने डट गए, अड़ गए कि ये हक है। कहीं अहमद बिन हंबल रहमहुल्लाह कोड़े खा रहे हैं और बाद में उसी में वफात हो रही है, कहीं इमाम मालिक जो है उनके मोंडों को उतार के गधे पे बिठा के बाजारों में घुमाया जा रहा है और वो कह रहे हैं ना, मन आरफनी फकद आरफनी, जिसने मुझे पहचाना पहचान लिया, जिसने नहीं पहचाना मवल्लम यारिफनी फल यारिफनी, जो नहीं जानता वो पहचान ले। अना मालिक इब्न अनस, मैं मालिक इब्न अनस हूं और मैं कहता हूं तलाकुल मुकरह लैस बिशय, जबरदस्ती की तलाक कोई चीज नहीं है। इसी फतवे को वापस लेने के लिए जो है अमीर वक्त ने दबाव डाला खलीफा ने, और फिर जब नहीं वापस लिया तो इसकी वजह से सजा दी थी।
लेकिन इस हालत में भी वो बयान दे रहे हैं। ये मैं सिर्फ इशारा कर रहा हूं, सहाबा ताबेईन तबे ताबेईन अइमा हदीस इनकी कुर्बानियां भरी पड़ी, लेकिन मेरा उन्वान है हिंदुस्तान में तारीख अहले हदीस के दुरक्षा पहलू। पूरी तारीख अहले हदीस, पूरी 14 सदियों की बिखरी हुई तारीख है, किसी एक शहर की तारीख एक मजलिस में बयान नहीं की जा सकती। किसी साहेब कलम ने गालिबन गुलाम रसूल महर साहब ने या किसी ने लिखा कि 1857 का जो मामला हुआ हिंदुस्तान में अंग्रेजों के दौर में, जो तहरीक आजादी कहलाती है आगाज, जबकि उससे पहले से अभी मैं तस्करा करूंगा, लोगों ने कुर्बानियों के मैदान को आबाद रखा था। सिर्फ 1857 और उसके बाद के वाकयात पर अंग्रेजी और दुनिया के मुसन्निफीन ने इतनी किताबें लिखी हैं कि अगर उस मौजू को बयान किया जाए, जमा किया जाए, तो एक मोटी जखीम और कई जिल्दों की किताब तैयार हो जाएगी। तो भला मुझ जैसा कम इल्म मुख्तसर से वक्त में तारीख अहले हदीस को और उसके दुरक्षा पहलू को कैसे समेट सकता है? ये एक इंतहाई रोशन तारीख है और हमें और आपको यह जानना चाहिए। इसका तस्करा छेड़ने से पहले मैं ये शिकवा जिक्र करूं, जो मैं नहीं हमारे बड़े बड़े उलमा ने किया है, कि अग्यार ने तो हमारे साथ सौतेला बर्ताव किया, मुसलमानों की तारीखी कारनामों को वतन और दीन के लिए उनकी कुर्बानियों को लोगों ने तारीख के गर्दो गुबार में छुपा देने की कोशिश की दूसरों ने, उनका शिकवा हम क्या करें? खुद हम और आप, हमारी जमात ने अपने असलाफ के इन कारनामों को जानने और उसे महफूज रखने की वो फिक्र नहीं की जिसकी जरूरत थी। हमने इसे खुद बेएतनाई बरती है, और जब कोई कौम अपनी तारीख को फरामोश कर देती है, अपने आप को भूल जाती है, अपनी तारीख से हम रिश्ता काट लें, अगर अल्लामा एहसान अली ज़हीर का जुमला याद आ रहा है कि अगर तुमने अपने असलाफ और अपनी तारीख को, उनकी कुर्बानियों को याद नहीं रखा, तो तुम दुनिया में पनप नहीं सकते, तरक्की नहीं कर सकते। बड़ा गहरा जुमला है, अगर तशरीह करने जाए कि ऐसा क्यों कहा। तारीख को जानने से आदमी अपने आप को, अपनी तारीख को, अपनी हैसियत को पहचानता है, अपने मकाम को जानता है। हम मनहजी फिक्री तौर पर उस कौम के वारिस हैं जिसने ला तजाल ताइफतु मिन उम्मती के इस खुशखबरी और इस जां फजा लकब को पाने के लिए पूरी तारीख में हर किस्म की कुर्बानियां दी, बेमिसाल कुर्बानियां दी। अल्लाह तबारक व ताला ने जब यह फरमाया, मेरी पहली बातों को मैं समेटूं जोड़ के अल्लाह ताला हुज्जत पूरी करता है। एक जुमला, पूरी कायनात के लिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नजीर बनाया, तो पूरी कायनात में आलमीन में हिंदुस्तान भी दाखिल है। जाहिर सी बात है अल्लाह का यह इरशाद हिंदुस्तानियों के लिए भी है, तो हिंदुस्तान में भी कुरान और हदीस की तालीम पहुंचेगी। यहां इसे इख्तियार करने वाले, इस पर अमल करने वाले, इसकी खिदमत करने वाले पैदा होंगे। गोया अल्लाह का ये इरशाद कर लिल आलमीन नजीरा ला तजालु ताइफतु मिन उम्मती कुंतुम खैरा उम्मतिन उखरियतिन नास, ये सारे इरशादात एक दूसरे की तफसीर करके तारीख अहले हदीस को भी समेटे हुए, और पूरी दुनिया में ये अहले हदीस पाए जाएंगे, अहले हक यानी हक पहुंचेगा, क्योंकि अल्लाह की सुन्नत है कि वो हुज्जत पूरी करता है। अब उमूमी तारीख को छोड़कर हिंदुस्तान का सिर्फ इब्तदाई दौर का कुछ तस्करा हल्का सा, और उसके बाद असल जिक्र करेंगे। इस्लाम हिंदुस्तान में अहदे सहाबा में पहुंच चुका था, मुतारफ हो चुका था। आप लोग बारहा सुने होंगे, साउथ इंडिया के लोग हैं आप, कि पहली मस्जिद हिंदुस्तान की केरला में पाई जाती है। कहते हैं कि वहां का मोपला कबीला, मोपाला या मोपला कुछ लोग अलग अलग लिखते हैं, वो केरलवी जबान का लफ्ज होगा, सबसे पहले मुसलमान हुआ था। उन्हीं के बारे में कहते हैं कि वहां के मर्दों का इंतकाल हुआ, कुछ औरतों को भेजा गया जहाज पर और उसको यहां के राजा ने रखा, तो हज्जाज बिन यूसुफ ने मोहम्मद बिन कासिम को भेजा। उससे पहले सहाबाए कराम के काफले आए थे, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गजवतुल हिंद की जो बशारत दी थी कि मुझे हिंदुस्तान की तरफ जो गजवा करेगा उसके लिए जन्नत की बशारत, तो कई सहाबा रावी हदीस हत्या अबू हुरैरा रजी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं कि मैं इसकी ख्वाहिश रखता था कि कोई गजवा, कोई लश्कर अगर हिंदुस्तान की तरफ जाए तो मैं उसमें शरीक हूं, ताकि इस खुशखबरी का मैं मुस्तहिक बनूं।
حضرت عمر فاروق کے زمانے میں ایک لشکر تیار ہوا لیکن وہ نکل نہیں سکا، حضرت ابو ہریرہ نے تیاری کی، لیکن اسی زمانے میں حضرت عثمان بن حکم اور ان کے بھائی کچھ صحابہ کرام کے ساتھ ساحلی راستے سے گجرات کے ساحل پر آئے اور وہاں لوگوں سے معاملہ کیا. بعض محققین نے ہندوستان میں تشریف لانے والے صحابہ کرام کی تعداد گن کر لکھی ہے، تو شیخ غازی عزیر اور دوسرے بعض لوگوں نے 18 کی تعداد، کچھ کہتے ہیں کہ 20 کی تعداد ہوتی ہے، 18-20 صحابہ کرام یہاں آئے. صحابہ کرام جو آئے تھے ان کا مسلک کیا تھا؟ ظاہر سی بات ہے کہ ان کا مسلک قرآن و حدیث تھا، اور صحابی بذات خود صحابہ کرام کلہم عدول مان علیہ و اصحابی کا قرآن، اللہ کے رسول کا ارشاد کہتا ہے کہ اہل حق وہ ہیں جو اللہ کے نبی کی سنت اور صحابہ کے طریقے پر ہو. کوئی مسلک نہیں تھا، کوئی انحراف نہیں تھا، اس لیے پہلا اسلام، اللہ خالص اسلام صحابہ کے ذریعے سے آیا، اگرچہ اس وقت اسلام کو قبول کرنے والوں کی تعداد محدود تھی. پھر 92, 96, 94 مورخین الگ الگ سن بتاتے ہیں، کوئی 95 کہتا ہے، کوئی 96 ہجری میں محمد بن قاسم رحمہ اللہ کا قافلہ لشکر آیا، ان کی عمر بتاتے ہیں 17 سال، حجاج بن یوسف کی طرف سے بھیجے گئے جو سندھ کے علاقے میں آئے، منصورہ کا شہر جو آج پاکستان میں ہے بسایا، اس علاقے میں آئے اور جو اپنی کارگزاریاں ہیں وہ انجام دی، واپس ان کو گرفتار کر لیا گیا، بلا لیا گیا، وہاں خلیفہ بدل گیا تو ان کو بلایا گیا. جب وہ لوٹنے لگے تو ہندوستان کی اس وقت کی بولتے ہیں کہ خواتین باہر نکل کے کہتے تھی کہ آپ یہاں سے مت جاؤ، آپ ہمارے لیے دیوتا ہو، آپ کے آنے سے ہمیں انصاف ملا، ہماری عزتوں کو حفاظت ملی. محمد بن قاسم کا یہ لشکر جو آیا تھا، اس وقت بھی نہ حضرت امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ کا مسلک تھا، نہ امام مالک کا، نہ تصوف نے اپنی جو ہے پرزے پھیلائے تھے، پر پرزے پھیلائے تھے، بہت بعد میں پیدا ہوا، یہ تو عباسیوں کے دور میں پیدا ہوا، وہی دوسرا مسلک نہیں تھا، قرآن و حدیث کا مسلک تھا. اور سیاحین نے یہ تاریخ میں لکھا ہے، بشار المقدسی اور دوسرے کئی لوگوں نے، کہ پاکستان اور سندھ کے علاقوں میں جو مسلمان 300 سال تک غالب رہے تو وہاں جو مسلمان تھے وہ اہل الحدیث تھے. بعض نے کہا کہ وہ اہل ظاہر یا اہل الحدیث تھے، اور جو غیر مسلم تھے وہ بت پرست تھے. لیکن ان عرصوں میں اہل علم اور مسلمانوں میں ممتاز شخصیات کی قلت رہی. غزنوی بادشاہ کے زمانے تک ہندوستان پر فکری اعتبار سے اس سے پہلے ایسے بگاڑ نہیں آئے تھے جو بعد میں آئے. غزنوی کے زمانے سے تورانی فکر کا غلبہ ہو گیا، پہلے یہ فکر تھی جو صحابہ کرام اور تابعین کے ذریعے آئی، تربیت کم ہوئی، تعلیم کا نظام کم تھا، اس لیے بعض علاقوں میں، دور دراز کے علاقوں میں اگر کچھ لوگ مسلمان ہوئے بھی تو ایسا معاملہ ہوا کہ مسلمان ہونے کے بعد انہیں اسلام کی تفصیلی تعلیمات نہ ملنے کے سبب بعض پرانے طور طریقے، عادات و اطوار انہوں نے اختیار کر رکھے. آج بہت سارے مسلمانوں میں جو ہندوانہ عقائد اور ان کے جیسے تہوار، ان کے جیسے فلسفے اور عقائد ملتے ہیں مرنے کے بعد، 30واں 40واں اور فلانا جو ہندوؤں میں ہیں وہ ہمارے ہاں نام بدل کے ہے، اور بہت ساری ایسی مشابہتیں جو ملتی ہیں، تو کچھ لوگ یہی توجیہ بیان کرتے ہیں کہ یہ بعض مسلمان جو اسلام میں داخل ہو گئے بعد کے زمانوں میں بھی، لیکن ان کی صحیح اسلامی تربیت، اسلامی عقیدے اور منہج کی تعلیم و تربیت نہیں ہو سکی، اس لیے وہ اپنے سابقہ طور طریقوں کو مسلمان ہونے کے بعد اسلام کے نام سے اختیار کرنے لگے، اور اسی کو دین اسلام سمجھ لیا. مختلف ادوار آئے، ان کی تفصیل میں نہیں جاتا. علاء الدین خلجی کے زمانے میں کہتے ہیں کہ یمن کے ایک عالم، اکبر شاہ نجیب آبادی رحمہ اللہ نے ذکر کیا، یمن سے ایک عالم آئے، صاحب حدیث تھے، حدیث کی کتابوں کا گٹھر لے کر، انہیں لاہور یا ملتان میں پتہ چلا کہ میں دلی جا رہا ہوں تعلیم دینے حدیث کی، لیکن وہاں تو معاملہ ایسا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثوں کے بجائے یہ جو دنیا دار اور کم علم قسم کے مولوی ہیں ان کے فتووں پر عمل کیا جاتا ہے، اور اس کو لوگ اختیار کرتے ہیں دین سمجھ کر، اور جو مسلمانوں کا بادشاہ ہے، خلیفہ ہے، وہ خود جمعہ اور جماعت میں شریک نہیں ہوتا. تو وہاں سے انہوں نے ایک خط لکھا بادشاہ کے نام ملتان سے، اور کہا کہ میں یہاں آیا تھا اس مقصد کے تحت. علامہ برنی نے ذکر کیا ہے اور علامہ اکبر شاہ نجیب آبادی نے اس کو نقل کیا ہے باب زوال ملت اسلامیہ نامی کتاب میں، پورا لمبا خط ہے، پڑھیے، اس میں ایک تاریخ کا، اس دور کا ایک نقشہ بنتا ہے.
कि मैं इस मकसद से यहां आ रहा था कि रसूलुल्लाह सल्लम की अहादीस को यहां आम करूंगा, लेकिन मुझे पता चला कि तुम खुद जुमा जमात में नहीं आते, और मैं तुम्हारे शहर के बारे में डरता हूं कि ऐसा शहर जहां अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस को छोड़कर रसूलुल्लाह सल्लम की हदीसों के मुकाबले में उलमा के फतवा और रिवायतों पर, झूठी रिवायतों पर अमल किया जाता है, वो किसी भी वक्त उस शहर पर अल्लाह का अजाब आ सकता है। उन्होंने इस खत में लिखा और कहा इसी वजह से मैं वापस जा रहा हूं। तो यहां बाज उलमा ताबेईन तबे ताबेईन ताबेईन 25 से ज्यादा आए, आते रहे, कुरान और हदीस की तालीम अपनी अपनी ताकत और बिसात के मुताबिक मुख्तलिफ इलाकों में फैलाते रहे। बाज बादशाह भी ऐसे आए, जैसे कहते हैं मोहम्मद तुगलक, जिसके बारे में लोगों ने उनको बेवकूफ मशहूर किया, वो बेवकूफ नहीं थे, कुरान और हदीस की तालीमात को राय को नाफिज करना चाहते थे, इसलिए उनको बेवकूफ बदनाम किया गया। उस वक्त के जो सूफी रिवायत परस्त उलमा, कट उलमा जो बाकायदा आलिम नहीं थे लेकिन लोगों में अपनी दीन की दुकान चलाते थे, वो मुखालफत करते थे कि कुरान और हदीस का दीन कायम हुआ तो हमारी दुकान बंद हो जाएगी, उसकी मुखालफत की, साजिशें की, हुकूमत गिराने की कोशिश की। उसका वजीर जो बहुत दीनदार और कुरान और हदीस का जानकार था, राजस्थान के, अकबर शाह नईबाबादी ने जिक्र किया, राजस्थान के रेगिस्तान में उसके पूरे खानदान के साथ इंतहाई बेदर्दी से कत्ल कर दिया गया। ऐसे कई नशे व फराज आए। नतीजा यह था कि हिंदुस्तान में पहले तौरानी फिक्र और फिर उसके बाद मुगलिया दौर आया तो ईरानी फिक्र का गलबा हुआ। कुरान और हदीस के दीन मुहद्दिसीन के और अहले हदीस के तरीके के मुकाबले में यहां तसव्वुफ, सूफियत के बिगड़ी हुई शक्ल, हिंदू धर्म के असरात के साथ इस्लाम पर अमल करने की एक रिवाज सा चल पड़ा। ऐसे माहौल में आगे चलकर जो कुरान और हदीस की शमा हर दौर में अल्लाह तबारक व तआला ने हुज्जत पूरी करने का कुछ ना कुछ सामान जरूर फरमाया, किसी ने कम किसी ने ज्यादा, बाज ऐसे भी बुजुर्गान गुजरे हैं जो एक तरफ तसव्वुफ से भी जुड़े हुए थे, दूसरी तरफ कुरान और हदीस की भी तालीम देते थे, उनके बारे में अलग अलग लोगों के अलग अलग तबसरे, जैसे शेख अहमद सरहिंदी वगैरह, कि बहुत सारी मुशरिकाना तौर तरीकों को और गलत सलत बिदात और खुराफात को उन्होंने रद्द किया, मुखालफत की, लेकिन दूसरी तरफ वो तसव्वुफ से भी जुड़े रहे। शाह वलीउल्लाह का दौर आया, जब औरंगजेब के जमाने के बाद मुसलसल मुगलिया दौर में हिंदुस्तान में इदबार, तनजुली मुआशरे के अंदर खराबियां पैदा, अकबर शाह अकबर के जमाने में कितना खराब हाल था। अकबर ने खुद एक नया दीन ईजाद कर लिया था, दीन इलाही, दीन इलाही के नाम से वो सूरज की पूजा भी करता था मंगल या बुध के दिन, उस दिन जो है गाय काटना मना था, सुअर को पाल रखा था, हज को मनसूख करार दे दिया गया था, उसके जो सबसे बड़ा वजीर था वो फैजी या क्या नाम का क्या बोलते हैं वो अबुल फजल, ये मुफ्ती साहब ये हनफी मसलक के उस हीले पर जो हम सुनते हैं उस पर अमल करते थे कि ज़कात खजाने जमा कर लो, ज़कात फर्ज होने के लिए जब साल गुजरेगा माल पे तब ज़कात देनी होगी, तो ये 11 महीना मेरे पास रहेगा, 12वां महीना पूरा होने से पहले बीवी को हिबा कर दिया। अब बीवी को जब हिबा कर दिया तो मैं मालिक नहीं रहा, बीवी मालिक हो, मालिकन हो गई, तो अब उस पर ज़कात साल गुजरने के बाद फर्ज हो गई, लेकिन अब उसके पास जब 11 महीना हो गया तो उसने शौहर को हिबा कर दिया। ये सिलसिला किताबुल हियल का, यह सिलसिला मैं तनकीस नहीं कर रहा हूँ, ये किताबों में मौजूद है, और वो इस पर मर गया, उसके घर को खोदा गया तो 3-4 देगची भर के खजाने निकले, क्या मतलब। तो ऐसा बिगाड़ आ गया था, बेवाओं की शादियां नहीं होती थी, सुन्नतों को तर्क कर दिया गया था, फूक झाड़ गंडे तावीज के काम चलते थे, कुरान को बंद करके ताक में सजा दिया गया था, कुरान पढ़ना पढ़ाना तो दूर की बात, उसका तर्जुमा तो सोचा भी नहीं जा सकता था कि कुरान हमारे समझने की चीज ही नहीं है, दीन के नाम पर कुछ रसूम और आदात काम करती थी, फराइज का बुरा हाल था तो सुनन और नवाफिल का क्या हाल होगा, बेवाओं की शादियां हिंदुओं की तरह हिंदू समाज की तरह नहीं होती थी। ऐसे में शाह वलीउल्लाह का दौर आया, सन 1600 में अंग्रेज आए ईस्ट इंडिया कंपनी के नाम पर, और उन्होंने धीरे धीरे, मैं उस तफसील में नहीं जाता क्योंकि वो मौजू से तारीख के दुरक्षा पहलू बयान करना है हमारे, शाह वलीउल्लाह मुहद्दिस देहलवी, ये मुहद्दिस भी थे, इनके वालिद एक बड़े आलिम शाह अब्दुल रहीम, वो मदरसा चलाते थे दिल्ली में, ये खुद बड़े आलिम, और अरब में जाकर इन्होंने
بعض علماء سے سند اجازہ اور حدیث سیکھی اور کتب ستہ کی تعلیم حاصل کر کے آئے. فکری اور منہجی طور پر یہ محدثین کی صف میں اور ان کے فکر کے حامل ہو گئے. مولانا اسماعیل صاحب سلفی گجران والا جو ہندوستان پاکستان کے تقسیم ہونے کے بعد پہلے سیکرٹری ناظم بنے پاکستان کی جمعیت کے, بڑے زبردست عالم تھے. ان کی ایک کتاب ہے شاہ ولی اللہ کی مسائی, ہندوستان کے نام بھول رہا ہوں, بڑا مشہور کتاب ہے, مارکیٹ میں اویلیبل ہے. یعنی اسلام کی جو تاریخ انہوں نے بیان کی, اور شاہ ولی اللہ محدث دہلوی کی مسائی جمیلہ, ان کی کوششوں کا بڑی ایک کتاب پڑھنی چاہیے خاص طور سے طلبہ کو, اور دین سے ہندوستان کی تاریخ یا تاریخ اہل حدیث سے ذوق رکھنے والوں کو کتاب پڑھنی چاہیے. تو انہوں نے شاہ ولی اللہ کی تحریک پر بات کی, لیکن ایک طرف ان کا تصوف سے بھی تعلق تھا, اور ان کی شخصیت کو ہمارے یہاں ہندوستان میں لوگوں نے متنازع بنا دیا. دیوبندی حضرات بھی ان کو مانتے ہیں لیکن کہتے ہیں کہ وہ تقلید کے حامی تھے, جبکہ انہوں نے اپنے آخری وقت کی وصایا میں, بڑا معتدل قلم تھا ان کا, اور عربی ان کی عربوں کی طرح تھی, بہت زبردست. ان کی کتابیں آج بھی موجود ہیں, بعض مدارس میں پڑھائی جاتی ہیں, حجت اللہ وغیرہ. تو انہوں نے اپنی وصیتوں میں اپنے شاگردوں کو اور اولاد کو وصیت کی کہ مسلک اختیار کرنا تو محدثین کرام کا مسلک اختیار کرنا, فقہا کا نہیں, صوفیوں کا نہیں, محدثین کا مسلک اختیار کرنا. یہ میں دلیل اس بات کی دے رہا ہوں کہ فکری طور پر وہ محدثین کے منہج پر یا اہل الحدیث کے طریقے پر تھے, اور انہوں نے اپنی کتابوں, تحریروں, دروس اور مجلسوں میں خوب اس کو چرچا کیا. حجت اللہ البالغہ میں بڑی ہمت سے لکھا کہ رفع الیدین کرنے والا میرے نزدیک نہ کرنے والے سے بہتر ہے. کیوں؟ اس لیے کہ رفع الیدین کے اس بات کی, رکوع میں جانے اور رکوع سے اٹھنے والا ہندوستان میں اس کو ترک کیا جاتا تھا حنفی مسلک کے اعتبار سے, اس کی مخالفت کرنے کی ہمت نہیں تھی. شیخ احمد فاخر الہ آبادی نے دلی میں نماز پڑھی ایک مرتبہ جا کے, کٹر شاہ ولی اللہ کے ہم عصر تھے, رفع الیدین سے نماز پڑھ لی, لوگوں نے گھیر لیا کہ تم نے یہ الگ عمل کیا کیا, کہا یہ سنت رسول سے ثابت ہے, مارنے جا رہے تھے. ایک عالم کہا میں عالم دین ہوں اور میں جانتا ہوں یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے, حدیثوں میں موجود ہے, تم کتابیں لاؤ میں بتاتا ہوں. کہا ہم ایسے نہیں مانیں گے, ہم عالم نہیں ہیں, ہمارے ہندوستان میں, ہمارے دلی میں بڑے عالم ہیں شاہ ولی اللہ, چلیں اگر وہ آپ کی بات کی تائید کر دے تو ہم آپ کو چھوڑیں گے. پہنچے, سوال کیا, یہ ایسا ایسا عمل کیا, اور کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے, حدیثوں میں موجود ہے, کیا یہ صحیح ہے؟ شاہ ولی اللہ نے کہا کہ ہاں صحیح بات ہے, حدیثوں میں ہے. ان کی جان چھوٹی, چھوڑا گیا, وہاں سے نکل گئے. تو شاہ علامہ فاخر نے کہا شاہ ولی اللہ سے کہ بھائی آپ جب جانتے ہیں, آپ کے علم میں ہیں, آپ خود صاحب علم آدمی ہیں, اور آپ نے مجھے میری تائید بھی کی, تو پھر آپ عمل کیوں نہیں کرتے؟ تو کہا میں عمل کر لیتا تو آج آپ کو بچا نہیں پاتا. اس میں مجھے ایک لطیفہ یاد آ رہا ہے, یعنی واقعے کا لطیفہ, واقعہ ہوا. کوئی رفع الیدین بولتے تھے نا کہ اگر ہندوستان میں حالت یہ تھی کہ کسی مسجد میں اگر کوئی صاحب آمین بالجہر کرتا تھا تو اس پر رفع الیدین کیا جاتا تھا, آمین بول دے تو اس کو مارا جاتا تھا. پابندی لگ گئی تھی کہ ہماری مسجدوں میں یہ نہیں کر سکتے, تو افغانی پٹھان کچھ آتے تھے اس وقت دلی میں کپڑا بیچنے, ہمارے علماء اہل حدیث نے ان سے پوچھا, کچھ پٹھانوں کو بلایا اور پوچھا کہ آپ لوگ دن میں کتنا کما لیتے؟ کہا اتنا, اتنے اتنے تک بنا لیتے ہیں لگ بھگ. کہا ہم آپ کو اتنا پیسہ دے دیں گے, ہمارا کام ایک کرو. کہا کیا کام کرنا ہے؟ کہا اللہ کے رسول کی سنت ہے, دیکھیے حدیث بتائی سمجھائی, یہ سنت رسول ہے کہ جب امام سورہ فاتحہ پڑھ لے تو آمین کہا جائے. پھر آپ کو کام یہ کرنا ہے کہ دن بھر جو ہے مختلف مسجدوں میں جو ہم بتائیں گے وہاں جائیے, جہری نمازوں میں آپ امام جب سورہ فاتحہ پڑھے تو آمین کہو بلند آواز سے. کہا یہ تو بڑی اچھی بات ہے, اللہ کے رسول کی سنت پر عمل کریں اور اس پر پیسہ بھی ملے, بالکل کریں گے صاحب. تو یہ مسجدوں میں پہنچے پٹھان صاحبان, تو اب امام وہاں حنفی مسجد میں پڑھا الحمدللہ رب العالمین, یہ کہہ رہے ہیں آمین, الرحمن الرحیم آمین, مالک یوم الدین آمین, ہر آیت پہ آمین کہہ رہے ہیں. تو لوگوں نے پوچھا یہ بھائی یہ کون لوگ آ گئے, تو بتایا کیا, کہا بس سنت ہے. کہا سنت تو ولد ظالین کے بعد ہے, آپ تو ہر آیت پہ پڑھ رہے ہو. کہا ٹھیک ہے آپ کو بولنا ہی ہے تو ولد ظالین پہ بولو. یہ ایک طریقہ تھا اس بات کا کہ لوگوں کو اس بات کا مانوس بنایا جائے, اور کوئی شخص اگر اہل حدیث بھولا بھٹکا کسی مسجد میں جا کے اس سنت پر عمل کرے تو مار کھانے سے بچ جائے.
یہ علماء حدیث کی خدمات کا آپ کو اور ہم کو چھوٹی بات لگتی ہے، لیکن اس ماحول میں دیکھیے، اسی ماحول کی بات ہے۔ شاہ ولی اللہ محدث دہلوی نے جب سب سے پہلے قرآن کا فارسی میں ترجمہ کیا تو لوگوں نے ان پر قاتلانہ حملہ کیا کہ یہ آدمی اللہ کے کلام اور قرآن کو سمجھنے سمجھانے کی کوشش کر رہا ہے، اس کی یہ ضرورت؟ اندازہ لگائیے، آج ہم تو یہاں مسجد میں بیٹھے ہوئے ہیں، یہاں قرآن کے تراجم رکھے ہوں گے، آپ میں سے ہر شخص آسانی سے پڑھ سکتا ہے، تقسیم کر سکتا ہے، خرید سکتا ہے، کوئی بھی عالم یہاں درس قرآن اور درس حدیث دے سکتا ہے۔ ہندوستان میں یہ جو قرآن و حدیث پڑھایا جا رہا ہے مدارس میں، مساجد میں، اور ہم قال اللہ قال رسول کی صدائیں بلند کر رہے ہیں، سن رہے ہیں، کوئی میں جھوٹا اور بے بنیاد دعویٰ نہیں کر رہا ہوں، حنفی علماء سید سلیمان ندوی جیسے لوگوں کو اعتراف ہے کہ یہ جماعت اہل حدیث کی خدمات اور قربانیوں کی برکت ہے کہ قال اللہ قال رسول کی وہ صدائیں جہاں جو مدارس سے اٹھنا بند ہو گئی تھی وہ پھر سے سنائی دینے لگی۔ قرآن کا درس دینا ہندوستان کی مساجد میں اس دور میں جرم تھا، یہ اہل حدیث علماء نے ہمت کی، مار کھایا، چپل سے، پتھر سے، ہاتھ پیر سے مارا جاتا تھا، محمد جوناگڑی صاحب کو چپل سے مارا، اور کہا ان کے خاندان کے چشم چراغ اس مسجد میں امام و خطیب تھے، کہ آمین کہو گے؟ کہا انشاءاللہ کہوں گا، اللہ کے رسول کی سنت ہے۔ یہ کوئی چھوٹے موٹے معاملات یا دو چار واقعات نہیں ہیں، ہر طرف میں عرض کر رہا تھا سلسلہ وار شاہ ولی اللہ محدث دہلوی نے یہ وصیتیں کی، کتابیں لکھی، کتابوں میں دروس میں انہوں نے اہل حدیث فکر اور مزاج کی ترویج کی، عملاً یہ کام نہیں کر سکے۔ ان کے بیٹوں میں سب اکثر اہل علم، اب شاہ عبد الغنی، شاہ عبد القادر، شاہ عبد العزیز، انہوں نے کتابیں لکھی، مدارس میں تدریس کی، دروس دیتے تھے، لیکن اپنے شاگردوں کو بتاتے تو تھے، لیکن ان کا زیادہ اثر نہیں ہو سکا کہ کھل کر قرآن و حدیث کی تعلیمات کو بیان کریں۔ بقول مولانا ابو الکلام آزاد، اس دور میں بڑے بڑے اصحاب جب و دستار، علم و فضل کے بڑے ماہرین اور بڑی بڑی شخصیات تھیں، لیکن دعوت و عظیمت کے منصب کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ خلع، یہ لباس جس کے لیے مقرر کیا تھا، اس دور میں چنا تھا شاہ اسماعیل کو اس کام کے لیے، لیکن شاہ اسماعیل کو بھی متابعت اور ساتھ اختیار کرنا پڑا سید احمد کا، جو تصوف سے اور کسی حد تک حنفی مسلک سے بظاہر جڑے ہوئے تھے، فکراً اہل حدیث تھے۔ میں تو یہی سمجھتا ہوں اپنے مطالعے میں، ہو سکتا ہے کچھ لوگوں کو اختلاف ہو جو اس موضوع کو جانتے پڑھتے پڑھاتے ہیں اور احناف بیان کرتے ہیں، کہ اگر سید احمد کی بجائے شاہ اسماعیل کو امیر مجاہدین یا لشکر بنایا جاتا تو شاید وہ کامیابی اور وہ پذیرائی نہیں ملتی لوگوں کو، کیونکہ ان کا معاملہ بالکل کھلا ہوا تھا۔ سید احمد صاحب خود بہت دیندار شخصیت، مزاجن قرآن و حدیث کی طرف مائل، شاہ عبد العزیز نے فتویٰ دیا اس سے پہلے، شاہ ولی اللہ اور شاہ عبد العزیز کے فتوے سے پہلے ہندوستان کی تاریخ اہل حدیث کا ایک درخشاں پہلو سلسلے کے مطابق اسی زمانے میں یا اس کے بعد شروع ہو چکا تھا سید احمد صاحب سے، وہ ہے بنگال کے علاقے میں حاجی شریعت اللہ، ایک شخصیت گزری بنگال میں، یہ 17 سال کی عمر میں حج کے لیے گئے مکہ المکرمہ اور وہاں عرب علماء سے تعلیم حاصل کرنے لگے، 20 سال وہاں تعلیم حاصل کی، اور وہاں سے آنے کے بعد بنگال میں انہوں نے باقاعدہ دینی تحریک کا آغاز کیا، اس کا نام فرائضی رکھا، وہاں کے ماحول کے اعتبار سے فرائضی کی تفصیلات اپنی جگہ میں اس میں نہیں جاتا، اور ان کا کام کرنے کا طریقہ بالکل ویسا ہی تھا لگ بھگ جو عرب میں دیریا اور اس حجاز کے علاقے میں شیخ محمد بن عبد الوہاب رحمہ اللہ کا طریقہ کار تھا، بدعات خرافات کی مخالفت کرنا، قرآن و حدیث کی تعلیمات کا لوگوں کو ذمہ دار بنانا، اسلامی طور طریقوں اور رسم و رواج، اسلامی تعلیمات کو زندگی میں نافذ کرنا اور رسم و رواج کا صفایا کرنا، اس پورے کام کو انہوں نے گویا اپنے علاقے میں، اپنے شہروں اور ریاستوں میں کام دینے کی شروعات کی، انجام دینے کی شروعات کی، اور اس تحریک کا نام فرائضی تحریک رکھا۔ یہ تھے ان کے بیٹے عبد المحسن، محسن احمد، دودو میاں جن کو کہا جاتا تھا، ان کے بعد انہوں نے اس تحریک کا بار سنبھالا۔ ان لوگوں نے اس علاقے میں زمینداری اور مالگزاری چلتی تھی، ان کا جبر چلتا تھا، ٹیکس اور لگان جو انگریزوں نے بھی لگا رکھا تھا، حاجی شریعت اللہ اور ان کے بیٹے نے اس کی مخالفت کی، اور ان کے بعد اسی بنگال کے دوسرے علاقے میں نثار علی تیتو میاں جو سید احمد اور ان لوگوں کے شاگرد تھے، یہ بنگال کے تھے، یہ وہاں پہنچے، تو ان کا طریقہ کار بھی انہوں نے اب اختیار کیا،
और इन लोगों ने बाकायदा अंग्रेजों की मुखासमत की, मुखालफत की, लगान नहीं देंगे, जमींदारी खत्म कर देंगे, टैक्स जालिमाना टैक्स हमको कबूल नहीं है, आपस में उसरो और जकात का सिलसिला कायम करके गुरबा और मसाकिन की मदद का सिलसिला शुरू किया, इस्लाम के अहकाम की तनफीज शुरू की, कुरान व हदीस की तालीम को तरवीज दी, और बाद में हिंदुस्तान में सबसे ज्यादा मुख्तलिफ महाजों पर कुर्बानी देने वाले अफराद सबसे ज्यादा मगरबी बंगाल से ही मिले और उसके बाद बिहार से। इन तीन लोगों की तहरीक फराइजी 1802 से इन्होंने शुरू की थी और फिर 1818 तक, और उसके बाद जो है बालाकोट का जब सानहा पेश आया 1831 में, तो उसी मौके पर जो है ये तीतुमिया निसार अली उर्फ तीतुमिया, इनका भी इनका भी मामला खत्म हुआ या इनका खात्मा किया गया। लेकिन इस दौरान शहीदैन के शागिरदान और इन लोगों की कोशिशों के नतीजे में बंगाल में ये आग सुलग चुकी थी कुरान व हदीस की तालीमात और तहरीक की। फिर सैयद अहमद शहीद ने जब देखा कि हिंदुस्तान में दीन के साथ बहुत बुरा बर्ताव किया जा रहा है, यहां फरीजाए हज के ताल्लुक से लोगों ने फतवा दे रखा है कुछ उलमा ने कि हालात और रास्ते वाजे नहीं है, इसलिए यह हज का फरीजा मनसूख हो गया, मन इस्तता इलैहि सबीला, जिसकी ताकत हो उसको हज करना है, तो हमारी ताकत ही नहीं है, लिहाजा यह मनसूख है, हमको करने की जरूरत नहीं है। मुगलों के दौर में और अकबर वगैरह ने तो यह सब फतवा अपने दरबारी उलमा से दिलवा रखा था, बाद में इन्होंने भी दे रखा था। तो सैयद अहमद ने इस फरीजे को जिंदा करने के लिए, मुझे याद पड़ता है कि 300 की तादाद को साथ लेकर हिंदुस्तान के मुख्तलिफ हिस्सों से गुजरते हुए साहिल पर गए और पानी के जहाज से हज के लिए गए। हज से वापस आने के बाद इन्होंने शाह अब्दुल अजीज के फतवे की रोशनी में कि हिंदुस्तान में मुसलमानों पर जुल्म हो रहा है, हिंदुस्तानियों पर जुल्म हो रहा है, अंग्रेजी साम्राज्य यहां मुखालफत कर रहा है, सिखों के मजालिम पंजाब में हो रहे हैं मुसलमानों पर, लिहाजा यहां इस्लाम की खिदमत, दीन की खिदमत और लोगों को जो मुल्क की खिदमत और तामीर के लिए लोगों को इकट्ठा करना चाहिए और जालिम हुक्मरान का से मुकाबला करना चाहिए, उनके जुल्म की रोकथाम की तदबीर करनी चाहिए। चुनांचे उन्होंने बैत का सिलसिला शुरू किया खुफिया तौर से, काफी लोगों ने बैत की, उनके साथ में शाह इस्माइल थे, शाह इस्माइल साहब काजी भी थे, कायद थे, मुफ्ती थे, मुसन्निफ थे, मुकर्रर थे, खतीब थे, ये उनके साथ साथ शाना बशाना। फिर इन लोगों ने जब बैत करके एक जमात तैयार की तो हिंदुस्तान में अपने अफराद को भेजा। दुरक्षा पहलू, वक्त कितना है मुझे कब तक करना है? तो मैं अगर तफसील से बयान करता रहूं तो काफी वक्त हो जाएगा, समेटू बात को। तो इन लोगों ने बैत ली और फिर कई हिकमतों के तहत, मैं इख्तिसार से काम ले रहा हूं, कई हिकमतों के तहत अपना मरकज हिंदुस्तान का जो सूबे सरहद कहलाता था, गैर मुनकसिफ हिंदुस्तान में सूबे सरहद जो आज पाकिस्तान का इलाका है और कुछ हिस्सा अफगानिस्तान से लगा हुआ है, ये पहले भी मुश्किल था आज भी मुश्किल है, यहां कबायली जिंदगी जी जाती है, यहां अंग्रेजों का दखल नहीं था। इसलिए पहले तो सैयद अहमद शहीद ने शाह इस्माइल शहीद को पंजाब भेजा कि वहां हमको खबर मिल रही है कि मुसलमानों के साथ जुल्म ज्यादती हो रही है, वहां रंजीत सिंह की हुकूमत थी पंजाबी की, उसने मुसलमानों पर बड़े मजालिम ढाए, मुस्लिम औरतों पर की इज्जतों पर हाथ डाला, मस्जिदों को छीन कर वहां जो है उसको दूसरे मसरफ में ले लिया, ऐसे कई मजालिम रवा रखे थे। लिहाजा इन्होंने कई हिकमतों के तहत शाह इस्माइल शहीद भेस बदल के जाके पंजाब के पूरे हालात मालूम करके आए, वापस आने के बाद हकायक बताए और फिर ये पूरा लश्कर जो है सुबह सरहद गया, मंगल स्थाना इस्थाना और ऐसे कई इलाके हैं इनके जो मराकिस बदलते रहे। यहाँ शाह इस्माइल शहीद जो इनके साथ थे उनका तारुफ बहुत अहमियत का हामिल है। मैंने अर्ज किया शाह इस्माइल जिनके बारे में मौलाना आजाद ने कहा और बताया कि दावत व अजीमत का जो खुला की जो खुलात इनके लिए अल्लाह ने मुकर्रर की थी वो उस दौर के बड़े बड़े लोगों के लिए नहीं थी, तो उन्होंने इनके बारे में जुमला लिखा कि जो बात बड़े बड़े उस वक्त के सूरमा और उलमा बंद कमरों में और हुजरों में कहने से डरते थे, शाह इस्माइल शहीद ने जामे मस्जिद के जीनों पर बबांगे दोहल जीनों पर और मिंबर पर बयान की। सवारी के लिए वक्त बादशाह वक्त मुगल बादशाह खड़ा होता था, शाह इस्माइल खड़े नहीं हुए, शिकायत की गई बुलाया गया, जो गुफ्तगू की बादशाह को कायल कर लिया, कहा कि तुम सवारी की जो है बेहुरमत बेइज्जती करते हो, कहा नहीं तो मैं तो जिनके नाम की है उनकी बड़ी इज्जत करता हूं, रसूलुल्लाह सल्लम की और हजरत अली और आले बैत की, कहा तुम खड़े नहीं होते, कहा अगर आप इज्जत करते तो आप सवारी को यहां क्यों बुलाते, आप खुद उनके पास जाते। उनसे ऐसी गुफ्तगू की
बहरहाल शाह इस्माइल शहीद ने बादशाह से किया, एक तरफ तवाइफ के कोठों पर गए भिखारी बनकर, उनसे कहा कि सदा सुना के मैं भीख लेता हूं, ऐसे नहीं लेता। गए वहां की जो बड़ी खातून थी उनसे कहा कि सारी तवाइफों को बुलाओ, सबको सुनाऊंगा फिर लूंगा। जब वो सब आ गई तो उनके सामने ईमान की बात, आखिरत की, जन्नत और जहन्नम की बात ऐसे दिलनशीन अंदाज में बयान की कि कोई तवाइफ वहां मौजूद नहीं थी जो रोई ना हो। अल्लाह के अजाब से डराया और कहा कि ये तुम जो पेशा इख्तियार किए हुए हो, ये अल्लाह से खौफ, अल्लाह तबारक व तआला के गजब और अजाब का बाइस बन सकता है। सारी तवाइफों ने वहीं तौबा की। एक तरफ वो ज़र्ब हर्ब के भी माहिर थे, आगरा से दिल्ली तक तैराकी कर लेते थे, गर्म पत्थर पर मश्क करते थे, तफसील नहीं है, बहुत थोड़ा वक्त बचा है मेरे पास। इन्होंने किताब लिखी तक़वियतुल ईमान। हिंदुस्तान में इस किताब ने, इस किताब के जरिए से 2, 4, 5, 6, 7, 8 और 1000, 2000 नहीं, लाखों लोगों ने अकीदे की इस्लाह की है। उनको गालियां भी उतनी ही दी जाती है उस किताब की वजह से, जाहिर सी बात है बिदती गालियां देंगे। लाखों लोगों ने इस्लाह की। अरब दुनिया में किताब तौहीद मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब की जिस तरह कारगर रही, वैसे तक़वियतुल ईमान हिंदुस्तान में शाह इस्माइल शहीद की किताब ने काम किया, तसनीफ व तालीफ का काम भी किया। फिर वहां जब उस इलाके में गए तो सिखों से कम 8 बड़ी जंगें लड़ी, कभी जक उठाई कभी शिकस्त दी, मुसलमानों को मजालिम से निकाला, जमीयत मुनज्जम की, सरहद में जो है इस्लामी हुकूमत के तौर पर एक कायम के पूरा निज़ाम कायम किया, विलायत और उमरा मुकर्रर किए, उशरका और जक़ात की इज्तिमाई वसूली का निज़ाम कायम किया, हर इलाके में सरदार और इमाम मुकर्रर किया, उनकी जिम्मेदारियां मुकर्रर की, हिंदुस्तान में जेर जमीन खुफिया अपने राबते कायम किए और उनके जरिए से पैसों की तरसील का, जक़ात की तरसील का और उसके अलावा अफराद और रंगरूट की तरसील पहुंचाने का एक खुफिया निज़ाम कायम किया, जो जिसकी तफसील आप पढ़ेंगे तो हैरत ज़दा रह जाएंगे कि उस जमाने में कैसी राजदारी बरती गई। और ऐसे ऐसे उनके उनके जो कुर्बानियां देने वाले लोग थे कि अगर CID पीछे पड़ गई, मुजाहिदीन का नक्शा और प्रोग्राम पास में है तो बचने के लिए ट्रेन में जाने के बाद अपने चाकू से अपनी एक आंख निकाल ली ताकि मैं बच जाऊं। किसी ने पूछा कि आंख क्यों जाया कर दी, कहा कि मेरी एक आंख पूरे मुजाहिदीन के मंसूबे से ज्यादा कीमती नहीं थी, ये सारे बच गए मेरी एक आंख को कुर्बान करने से। ऐसे मुखलिसीन का दौर, जिनके बारे में अली मियां नदवी रहमतुल्लाह कहते हैं के सैयदैन और उनके शागिर्दों ने, उनके दौर के उनके तरबियत याफ्तगान ने इस हिंदुस्तान में इस जमाने में जो कुर्बानियां पेश की, तारीख का जो रोशन किरदार निभाया है, उससे अहद अव्वल के सहाबा और ताबेइन की याद ताजा हो जाती है। ये तबका अपनी खिदमत करता रहा। वक्त कम है, मैं इख्तिसार से समेटूं कि 1831 में बालाकोट में सिखों से मुकाबले में सैयद अहमद और शाह इस्माइल दोनों शहीद हो गए। चंद सौ मुजाहिदीन बचे। वली मोहम्मद फुलती को, उनके हौसले पस्त थे, वली मोहम्मद फुलती को अमीर लश्कर बनाया गया आर्जी तौर पर। उसके बाद शाह अब्दुल रहीम और एक दो लोग बने। उसके बाद बाकायदा मौलाना विलायत अली, मौलाना इनायत अली, फिर मौलाना विलायत अली, जो ये सादिकपुर उलमा खानदान थे, जो सैयदैन के शागिरदान थे, इन लोगों का तरीका ये था कि ये विलायत अली, इनायत अली और इनके मुतालिकीन जो थे, ये हिंदुस्तान के गाँव गाँव, बस्ती बस्ती, देहात देहात जाते थे और लोगों को तौहीद, इत्तेबाए सुन्नत, दीन की बुनियादी तालीमात सिखाते थे। बाज़ दुआत तो गांव में जाके शादी कर लेते थे और वहां रहने के बाद वहां लोगों को दीन की तालीम सिखाते। कुछ खास लोगों को सिर्फ पता होता था कि इनका मकसद क्या है। दीन की सही तालीम देते थे, मिटी हुई सुन्नतों को जिंदा करते थे, बेवाओं की शादी करने की कोशिश करते थे, जो शाह इस्माइल और सैयद अहमद ने किया। अपनी 60 साल घर की खातून को जो बेवा थी, 80 साल अब्दुल हई बुड्डानवी से शादी करवाई कि निकाहे बेगवान बेवगान कर कि तहरीक हम जिंदा करना चाहते हैं, ये तरीका जो इस्लाम की तालीम है, तो पहले अपने घर से शुरू करें। फिर उसके बाद जो है ये सिलसिला आगे बढ़ता है मौलाना विलायत अली और इनायत अली के साथ में, तो कई जंगें और इसकी तफसील का मौका नहीं रह गया, मुझे अफसोस है। बस्ती बस्ती इन्होंने जिस तरीके से दावत व तबलीग का काम अंजाम दिया है, आज हमारे लिए नमूना है और उनकी मेहनतों कोशिशों का नतीजा है कि आज हम यहां हिंदुस्तान में कुरान और हदीस की दावत का खुले तौर से, आजादाना तौर पे ले इफादे और इस्तेफादे का अमल जारी रखे हुए हैं। वरना इस हिंदुस्तान में मदारिस में भी हदीसें नहीं पढ़ाई जाती थी, कुतुब सित्ता हिंदुस्तान के मदारिस के निसाब तालीम में दाखिल नहीं थी, सिर्फ जो है मिशकातुल मसाबी के एक बाब, बाबुल इत्तिसाम बिल किताब व सुन्ना और मशारिकुल अनवार का एक बाब पढ़ाया जाता था, वो भी तबर्रुक के तौर पर। आगे मामला बढ़ा,
तो 1857 की बात आ गई। इस पूरे पीरियड में 1831 से लेकर 1857 के दरमियान बालाकोट के वाकये के बाद से इस मैदान में अंग्रेजों के खिलाफ, हिंदुस्तान में मुसलमानों को बेदार करने, हिंदुस्तानियों की खिदमत करने के मैदान में जमात अहले हदीस के अलावा कोई मौजूद नहीं था। मौलाना गुलाम रसूल महर ने तीन किताब, सरगुजिश्त मुजाहिदीन, जमात मुजाहिदीन, ये जो लिखी है तीन किताबें, 1857 के मुजाहिदीन, ये जरूर पढ़िए, इस तारीख का बेहतरीन बाब, डॉक्टर कयामुद्दीन की किताब है, अंग्रेजों ने कई किताबें लिखी। बहरहाल जब ये काफला आगे बढ़ा तो 1857 में भी इनकी कोशिशें थी। हमारे यहां क्या मशहूर है, स्कूलों में पढ़ाया जाता है 1857 से जंग आजादी शुरू हुई और कारतूस को वजह बनाया जाता है। मीरठ में ये मई 1857 में जो है ये तहरीक का जरिया या बगावत का फूट पड़ने का जरिया जरूर बना, लेकिन उसके पीछे खास तौर से मुजाहिदीन का हाथ था। मौलाना विलायत अली ने मर्दान रेजिमेंट में जो है लोगों, हिंदुस्तानी सिपाहियों को भड़काया और दूसरी कोशिशें मेहनतें की पूरे हिंदुस्तान में। खुद 1857 की जब पूरे हिंदुस्तान में मुख्तलिफ मौकों पर आग भड़की तो दिल्ली में जो फतवा दिया गया कि अंग्रेजों के खिलाफ जंग लड़ना जिहाद है, उसमें जिन उलमा ने दस्तखत किए हैं उसमें अक्सरियत अहले हदीस उलमा की थी, जिसमें शेखुल कुल मियां नजीर हुसैन भी दाखिल शामिल थे। ये मियां नजीर हुसैन की खिदमत अलग एक मौका रखती है, लेकिन टाइम नहीं है। 60 साल इन्होंने दिल्ली में बैठकर दरस-ए-दरसे हदीस दिया, 60 साल। उस दौर के जितने भी उलमा बड़े बड़े बनते थे हदीस के मामले में, सैयद नजीर हुसैन से दरस लिए बगैर नहीं बनते थे, चाहे वो हनफी हो अहले हदीस। 60 साल दरस दिया तो उन लोगों ने दस्तखत किए। दिल्ली में बहादुर शाह जफर ने जो फौज मुकर्रर की थी, वो तो किले में बंद थे, उसके जो सिपाही थे जनरल बख्त, वो सैयदैन शाह इस्माइल शहीद की फिक्र के यानी अहले हदीस थे, जिन्होंने कमांडिंग की 1857 में दिल्ली की फौज की। और दूसरे लोग 1857 के बाद मैदान में आए, लेकिन अक्सर का मामला ऐसा था किसी का रजवाड़ा छीन गया है, कोई इंतकामी जज्बे के तहत अंग्रेजों से लड़ रहा है, लेकिन अहलुल हदीस या हिंदुस्तान के मुसलमान किताब सुन्नत पर अमल करने वाले दीन की खिदमत के लिए, मुल्क की खिदमत के लिए बेगरज, बेमकसद, बेमतलब के मतलब बगैर किसी फायदे की गरज अल्लाह के लिए ये काम कर रहे थे, दीनी मकसद के तहत ये काम कर रहे थे। ऐसे बेलौस लोगों से अंग्रेजों को शदीद खौफ था, इसीलिए इन लोगों ने सुबह सरहद में कई मुहिमात भेजी। दर्रा दुख की एक मुहिम हुई जिसमें अंग्रेजों को बुरी तरह जख्म पहुंचाई मुजाहिदीन ने। कोहे सियाह की एक हुई जिसमें मुजाहिदीन को जो है नुकसान पहुंचा। जंग अम्बेला जो 1864 में हुई, सिर्फ 200-250 मुजाहिदीन अमीर अब्दुल्ला की क्यादत में, बड़े बड़े पठान देखकर हिम्मत नहीं कर रहे थे, और अंग्रेजों की कई हजार की फौज। उस जंग का हाल लिखते हुए गुलाम रसूल महर की तफसीलात पढ़िए तो हैरत अंगेज मामला, यानी मुसलमानों की जो बहादुरी का मुजाहरा था, घंटों धूल उड़ती रही, अंग्रेजों के दांत खट्टे हो गए सिर्फ 200 मुजाहिदीन के सामने, और उससे अंग्रेजों को बहुत नुकसान हुआ। अंग्रेजों को इन मुजाहिदीन से इतना नुकसान हुआ, नसीरुद्दीन देहलवी एक अमीर थे वली मोहम्मद कुलती के, एक दो विलायत अली साहब के बाद में, ये 1864 में 1839 में अफगानिस्तान अंग्रेजों की फौज गई अमीर दोस्त मोहम्मद के खिलाफ में, गजनी के किले पर को फतेह करने, ये 1000 का लश्कर लेके उसकी मदद के लिए गए। अपनों की गद्दारी की वजह से वो मुसलमान तो हार गए वो जंग, लेकिन रास्तों में अंग्रेजी फौज का कोई आदमी बचा नहीं, एक आदमी को जिंदा छोड़ा गया सिर्फ। ये अजीब व गरीब वाकया है लेकिन मशहूर नहीं है, लेकिन तारीख का जिंदा वाकया है और इसके सबूत मौजूद है। एक आदमी को जिंदा छोड़ा के ये लोगों की खबर पहुंचाए। बहरहाल 1857 में सबसे ज्यादा पेश अहलुल हदीस थे। इसकी दलील यह है कि जब पूरे मुल्क की बगावत, जो अंग्रेजों के खिलाफ बगावत और हकीकत में तहरीक आजादी थी, यह खत्म हुई तो अंग्रेजों ने यह तहकीक विलियम हंटर और ओकले को मुकर्रर किया कि यह तहकीक की जाए कि हमारी हुकूमत को खतरा किससे था, क्या वजह थी बगावत की। तो उन्होंने एक जज की रिपोर्ट को की बुनियाद बनाकर ये रिपोर्ट तैयार की विलियम हंटर ने, अवर इंडियन मुस्लिम उसकी किताब है, और ये जो रिपोर्टें हैं अंग्रेजों की वो आज भी बरतानिया गवर्नमेंट और हिंदुस्तानी गवर्नमेंट में बास उसके चीजें जो है वो ऑन रिकॉर्ड मौजूद है। उसने लिखा कि हिंदुस्तान में हमारी हुकूमत को सिर्फ वहाबियों से खतरा है, वहाबी उनकी नजर में अहलुल हदीस थे,
और ये नाम अहलुल हदीस ने नहीं रखा बल्कि अहलुल हदीस ने वहाबी इसलिए कहा कि मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब को वहाबी कहकर हिंदुस्तान में उस वक्त बहुत बदनाम किया गया था कि ये बुजुर्गों के शान में गुस्ताखी करते हैं, कब्र और मजारात को तोड़ते हैं और ऐसा करते हैं वैसा करते हैं, लोगों में नफरत थी। तो अहले हदीस से भी नफरत पैदा हो जाए इसके लिए अंग्रेजों ने इनको वहाबी का नाम दिया। और ये रिपोर्ट आने के बाद मुझे बताया गया कि 10 से पहले खत्म करना है, सिर्फ 5 मिनट बाकी, ये लंबी दास्तान है। इस रिपोर्ट के आने के बाद पूरे हिंदुस्तान में वहाबियों पर जुल्म और मजालिम के पहाड़ टूट पड़े। कोई शख्स अगर किसी मस्जिद में आमीन रफुल जदैन करता, सीआईडी पकड़ लेती, मुखबिरीन खबर दे देते, अच्छे अच्छे दीनदार लोग खबरें देते। वहाबियों के खिलाफ ऐसा एक्शन हुआ अंग्रेजी हुकूमत की तरफ से, सिर्फ दिल्ली में अहले हदीसों के 15 मदारिस को तोड़ दिया गया, मुनदिम कर दिया गया, बुलडोजर चला दिया गया, सिर्फ दिल्ली में 15 मदारिस। सिर्फ बंगाल में 1,00,000 अहले हदीसों को कत्ल किया, डॉक्टर ताराचंद हिंदू मौर्ख लिखता है। पूरे हिंदुस्तान में डॉक्टर ताराचंद के बकौल 5,00,000 वहाबियों को यानी अहले हदीसों को कत्ल किया गया, जिनमें उलमा की बहुत बड़ी तादाद थी। उसके बाद मुसलमानों के खिलाफ बहुत सारे कार्रवाइयां शुरू हुई और मुकदमात दायर हुए। 1857 में यह वाकया हो रहा है, मदारिस अहले हदीस को तोड़ा जा रहा है, अहले हदीस उलमा की जायदादों को जब्त किया जा रहा है, उन्हें काले पानी की सजा में भेजा जा रहा है, उनके मदारिस को मुनहदिम किया जा रहा है, उनके घरों को उजाड़ा जा रहा है। अहमदुल्ला शाह अहमदुल्ला को बाद में जब गिरफ्तार किया गया, काला पानी भेजा गया, उलमाए सादिकपुर के अफराद में से हैं, तो इनके घर के लोगों को, बाल बच्चों को, औरतों को ऐन ईद के दिन घर से निकाला गया, इनका घर जब्त कर लिया हुकूमत ने, ईद के दिन घर से निकाला गया। इस खानदान सादिकपुर की कुर्बानी के बारे में पंडित जवाहरलाल नेहरू हिंदुस्तान के पहले वजीर आजम ने एक खिताब में बिहार में कहा था, वजीर आजम रहते हुए, कि हिंदुस्तान की आजादी की तहरीक में जितने मुजाहिदीन आजादी ने हिस्सा लिया है, अगर उन सारे लोगों की कुर्बानियों और खिदमात को तराजू के एक पड़ने में रखा जाए और बिहार के सिर्फ उलमाए सादिकपुर खानदान के लोगों की कुर्बानियों को दूसरे पड़ने में रखा जाए, तो सादिकपुर के खानदान की कुर्बानियों का पड़ला भारी होगा। कौन कह रहा है? पंडित जवाहरलाल नेहरू। 5,00,000 वहाबियों को कत्ल किया गया। फिर जंगे अंबेला के बाद मुकदमात कायम हुए, तो मुकदमात में भी इन्हीं को फंसाया गया। दरियाए शोरबूर, अंडमान निकोबार में जो लोगों को काले पानी की सजाएं दी गई, उसमें सारे के सारे तकरीबन अहले हदीस थे। फजल खैराबादी का बरेलवी हजरात बहुत नाम लेते हैं, उसकी तफसीली तारीख बयान करें तो उन्हें बुरा लगेगा, लेकिन तारीख में यह तफसील मौजूद है कि उनको गलती से गिरफ्तार किया गया था और उनके बेटे ने बरतानिया से उनकी आजादी का परवाना भी हासिल कर लिया था, लेकिन जब वहां पहुंचा तो उनकी वफात हो चुकी थी, जनाजा जा रहा था। वहां जिन उलमा को भेजा जाता उनसे गंदगी उठवाई जाती, उनसे छोटे छोटे काम करवाए जाते, साफ सफाई का, बैतुल खला की सफाई का, घरों को दूर दूर जंगल में बना के रखा जाता, वहां की आब हवा में वो लोग बीमार रहते, अक्सर वहीं मौत पा जाते। खुद अहमदुल्ला वहीं एक लंबे अरसे के बाद 30-40 साल के बाद वफात पाई। उन्हीं के खानदान के जब जंगे अंबेला का वाकया हुआ तो 1964 में अंबेला के ट्रायल कायम हुआ, ये ऑन रिकॉर्ड सरकारी रिकॉर्ड में मौजूद है। 9 लोगों के खिलाफ मुकदमा और गिरफ्तारी हुई, जिसमें मौलाना यहिया अली साहब जो इसी सादिकपुर उलमा के खानदान के थे, शाह अब्दुल रहीम और 9 लोग थे, इनको गिरफ्तार किया गया। उसकी तफसील पड़ी, आपकी आंसू रुक नहीं पाएंगे, कितने मजालिम ढाए गए। 4x6 या 4x4 जिसमें सीधे से लेट नहीं सकते थे, ऐसे कमरे में उनको रखा जाता था। 24 घंटे में एक मर्तबा खोला जाता था, एक ऐसा बर्तन गंदा संदा जिसमें कंकर मिला हुआ चावल खाने के लिए दिया जाता, और एक बर्तन पेशाब पखाने के लिए, कि इसमें पेशाब पखाना कीजिए और जब तक खुलेगा नहीं वो बदला भी नहीं जाएगा, उसी में आपको नमाज भी पढ़नी है। उन्होंने इजाजत मांगी कि हमें नमाज के लिए निकलने की इजाजत दी जाए, नहीं दी गई। पहले इनमें से 3-4 लोगों को फांसी की सजा सुनाई गई, मौलाना यहिया अली, मौलाना जाफर अली और अब्दुल रहीम साहब को। ये लोग खुश नजर आया, अंग्रेजी अफसरान ने बताया कि फांसी की सजा से ये लोग खुश हैं। कहा अच्छा, जिससे खुश हो वो सजा नहीं दी जाए। इनको फिर इंडोमान भेजा गया, अंबाला से मुल्तान और वहां से लाहौर पैदल चला के भारी जंजीरों में ले जाया गया, इंतहाई। और इस दौरान उनके अखलाक और किरदार की गवाही, जब उनको सजा दी जाएगी और उनको सजा सुनाई गई और ले गए, तो जो उस जेल के गैर मुस्लिम कैदी थे, उस जेल के जो निगरान थे अंग्रेजों के मुलाजमीन, वो रो रहे थे कि मौलाना यहिया अली जैसा इंसान हमने जिंदगी में नहीं देखा, इतना नेक, इतना अच्छा इंसान। उसकी दावत और तबलीग से कई लोगों ने इस्लाम कबूल किया, लेकिन इनको वहीं भेजा गया। वहां भी इनकी बड़ी बुरी हालत में, ये सब
बहुत ठाट बाट और मालदार किस्म के लोग थे। मौलाना विलायत अली, उनके बेटे इनायत अली, उस सरहद के इलाके में जब अंग्रेजों ने हल्ला बोला 1857 के बाद, तो वो खाने पीने के लिए उनके पास असबाब मौजूद नहीं थे, कई दिनों तक भूखे रहे, खून की पेचिश होती थी, उसी हालत में वफात पाई। ऐसे अगर एक एक तफसील बयान की जाए तो हैरत अंगेज तौर पर, वक्त खत्म हो गया है मेरा, मैं यह अर्ज करना चाहता हूं कि 1857 के बाद सबसे ज्यादा मजालिम इन पर हुए। तालीम और तरबियत के मैदानों में देखेंगे तो अहलुल हदीस, कुरान और हदीस की तालीम देने के सिलसिले में आपको अहलुल हदीस नजर आएंगे। अंग्रेजों ने मुसलमानों में इख्तलाफ पैदा करने के लिए मुनाजरों का दौर छेड़ा, यहां झूठी नबूवत पैदा की, मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी को नबी बनाया, उसने उनकी खिदमत की, सनातन धर्मी उलमा को बुलाया, अंग्रेज पादरियों को बुलाया, इन तमाम लोगों ने इस्लाम पर हल्ला बोल दिया। इनके मुकाबले के लिए सबसे आगे जो जमात थी, जिसके अरकान थे, उलमा थे, वो अहलुल हदीस थे। अल्लाह के रसूल की शान में गुस्ताखी करते हुए रंगीला रसूल लिखी गई, उसका पहला जवाब अहले हदीस के एक फर्जंद सनाउल्लाह अमृतसरी ने मुकद्दस रसूल की शक्ल में दिया। सत्यरत प्रकाश लिखी गई, हक प्रकाश की शक्ल में जवाब दिया। मसीहियत ने किताबें लिखी, इस्लाम और मसीहत की शक्ल में जवाब दिया। जबानी मुनाजरा, तहरीरी मुनाजरा, मुकाबला जिस तरीके का हुआ, हर महाज पे कुरान की तफसीर लिख रहे हैं अहलुल हदीस, हदीसों की तशरीह लिख रहे हैं अहलुल हदीस, अबू दाऊद सुनन, अबू दाऊद, तिर्मिजी, बुखारी, मुस्लिम, यहां हदीस की किताबें पाई नहीं जाती थी, तो अल्लामा नवाब सिद्दीक हसन खां भोपाली ने खुद बुखारी की एक शरह लिखी, तो फतहुल बारी जो है छाप छाप कर यहां के मदारिस में, उलमा में, तलबा में मुफ्त तकसीम करवाई। हदीस का दर्ज देने मौलाना अब्दुल मन्नान वजीराबादी, जब वजीराबाद गए, अंधे थे, शाह वली शेख शेखुल कुल के शागिर थे, उनको लोग मुखालफत करते थे कि ये बिदात करत करते हैं, रोजाना जब रात में सोते नाबीना थे, इनको जो है खाट उठाकर सुबह में कूड़ा करकट पे लाके डाल देते, जब बेदार होते तो परेशान होते, बदबू और लोगों का आना जाना, पूछते लोगों से, पूछ पाछ के अपनी खाट लेकर किसी तरीके से मकान पर पहुंचे। ये हालत जब नवाब सिद्दीक हसन को मालूम पड़ी, जो भोपाल में थे, उनको खत लिखा कि हमारे यहां आ जाइए, हम आपको इज्जत भी देंगे और काम के मौके भी देंगे। अब्दुल मन्नान वजीराबादी ने उनको जवाब लिखा खत का, हमारे उलमाए हदीस की कुर्बानी का अंदाजा लगाइए। वो कहते हैं कि शाह साहब, आपका जज्बा अच्छा है, मैं उस पर अल्लाह आपको जजाए खैर दे, ठीक है, अल्लाह उसका बदला दे, लेकिन मैं, ये वजीराबाद मेरा शहर है और अल्लाह तबारक व तआला ने जिस शहर में मुझे आलिम बनाया, यहां भेजा है, तो मेरे शहर के लोगों की पहली जिम्मेदारी है, और कोई नबी अपनी कौम से उस वक्त तक हिजरत नहीं करा जब तक कि हुज्जत पूरी नहीं हो गई, जब तक ये यकीन नहीं हो गया कि अब ये ईमान लाने वाले नहीं है। मैं अपनी कौम और अपने शहर के लोगों से अभी नाउम्मीद नहीं हुआ हूं, लिहाजा मैं ये नहीं छोड़ूंगा। कभी फाके से गुजरा वक्त, शेखुल कुल या इन्हीं का बेहोश हो गया, डॉक्टर को लाया गया, पूछा क्या बीमारी है, टेक किया तो उनसे पूछा कि सच सच बताइए कितने दिनों से खाना नहीं खाया, हफ्ते भर से एक लुकमा नहीं खाया। बहरहाल बातें बहुत सी हैं, वक्त महदूद था, मैं अर्ज करना चाहता हूं कि आप जिस मैदान में चाहेंगे, जिस मैदान में देखेंगे, आपको उलमाए अहले हदीस सफ़े अव्वल में नजर आएंगे। ये मैंने दो चार नाम लिए हैं, मौलाना सनाउल्लाह अमृतसरी, आप जिस तहरीक को, यहां तक के मौलाना अबुल कलाम आजाद जो आज़ादी का परवाना लाने वाले शख्सियत है, वो खुद भी अहलुल हदीस हो गए थे, अगरचे बरेलवी खानदान के थे, और इनका ताल्लुक उमराए लश्कर से, मुजाहिदीन का ये लश्कर, मौलाना विलायत अली, मौलाना इलायत अली, नसीरुद्दीन देहलवी, नसीरुद्दीन बेंगलौरी, फिर उसके बाद मौलाना फजल हक खैराबादी, इसमें तरतीब में कई नाम छूट सकता है मेरे, अमीर नेमतुल्ला, अमीर रहमतुल्ला, और उससे पहले गाजी अब्दुल्ला, ये लोग मुख्तलिफ दौरों में अमीर रहे, और हिंदुस्तान की आज़ादी तक पाकिस्तान के उन इलाकों में ये इमारत मौजूद थी, और हमारे पटना में जो है मौलाना अब्दुल खबीर और अभी समीउल्ला जाफरी साहब का गुज़िश्ता साल इंतकाल हुआ, उसी खानदान के चश्म चिराग थे, उनके बाकियात आज भी मौजूद हैं। उलमाए सादिकपुर के और बंगाल और बिहार के इलाकों के उलमा के, उन लोगों ने कदम पूरे पूरे हिंदुस्तान में घूम फिरकर जो इन्होंने दावत का काम किया मेरे भाइयों, उसकी वजह से कुरान और हदीस की तालीम जिंदा हुई, दावत सलफियत और ला तज़ालु ताइफ़तुम मिन उम्मती ज़ाहिरीना अलल हक़ की तफसीर हमको नजर आती है। बल्कि इस मामले में अगर आप शोरिश काश्मीरी, मौलवी मियां नदवी, सैयद सुलेमान नदवी, गैर अहले हदीस उलमा और अहले हदीस उलमा की तहरीरें देखें, तो उनका एतराफ है कि इस हिंदुस्तान में, हिंदुस्तान के जो सलफियों ने तहरीक शहीदैन की मातहती में जो है तौहीद, इत्तेबाए सुन्नत और अल्लाह तबारक व तआला के रास्ते में जो है जिहाद और कुर्बानी और उखवत, इसके इस नारे को लेकर जो काम अंजाम दिया है, उसकी मिसाल पूरे हिंदुस्तान की तारीख में कहीं दूसरी नहीं मिलती, और दीनी एतबार से, मनहजी एतबार से इससे ज्यादा बाबरकत और कामयाब तहरीक दूसरी कोई नहीं हुई। हमें हुकूमत नहीं मिली, यह अलग बात है,
लेकिन इस तहरीक की कामयाबी और इसके असरात आज तक हैं, और हिंदुस्तान में आज जो बरकतें कुरान और सुन्नत की बिदात और खुराफात की मुखालफत की जो नजर आ रही है, जो भी बरकतें इस इस्लाम और अहले हदीस की तहरीक की बरकतें हैं, ये कोई मैं मुबालगा नहीं कर रहा हूं कि हिंदुस्तान और पाकिस्तान और पूरे खित्ते में उलमाए अहले हदीस की बेमिसाल कुर्बानियों का नतीजा है कि आज मदारिस में कुरान और हदीस पढ़ाई जा रही है, मस्जिद में दुरूस दिए जा रहे हैं, बिदात का हम खुलकर रद्द कर रहे हैं, कुरान और हदीस की तालीमात की तरवीज कर रहे हैं, अपने बच्चों की उसके एतबार से तरबियत करने के अहल हैं। लेकिन अफसोस की बात यह है कि क्या ये चीजें आज हमारे लिए आसान तो कर दी हमारे असलाफ की कुर्बानियों ने, क्या हम उसकी कदर कर रहे हैं? हमारा जो हक है कि हमको कुर्बानी, अब जदीद दौर के जो चैलेंजेस सामने आ रहे हैं, फिर से सर उठा रही है इंकार हदीस, फिर से कादियानी खड़े हो रहे हैं, फिर से मीडिया की शक्ल में मुसलमानों पर मुख्तलिफ किस्म के हमले हो रहे हैं, झूठी नबूवतें पैदा की जा रही हैं, और हम आज देख रहे हैं हमारे असलाफ ने हमारे उलमा ने जो कुर्बानी अदा की हैं, खानदान लखवी हो, खानदान गजनविया हो, खानदान ऐसे कई कई खानदान हैं दर्श दे रहे हैं, पता चल रहा है कि उनके बेटे को कत्ल कर दिया गया है, दर्श पूरा किया उसके बाद कहा कि ठीक है क्या हुआ कैसा किया, अंग्रेजों ने कत्ल किया कोई बात नहीं, कोई गम नहीं है, अल्लाह के रास्ते में इस्तेमाल हुआ। ऐसे ऐसे जज्बात के हामिल, वक्त नहीं रहा, मुझे अफसोस है कि कुछ पांच मिनट ऊपर हो गया, लेकिन मैं ये अर्ज करना चाहता हूं आखिरी में, एक लंबी बात को दो जुमले में अर्ज करना चाहता हूं कि ये हमारी तारीख है जिस पर हम फख्र कर सकते हैं, लेकिन ये हमारे लिए शर्म की बात है कि हमारा किरदार हमारी तारीख से जुड़ा हुआ नहीं है, हम अपने असलाफ की कुर्बानियों से वाकिफ नहीं हैं, हम उसको जानने के ख्वाहां भी नहीं हैं, उनकी कुर्बानियों के नतीजे में आज हम सच्चे मुसलमान या आज सच्चा दीन जिंदा है, लेकिन क्या हमारी औलाद हमारे बारे में ये कह सकती है, हमारी अगली नस्ल, कि हमारे बाप दादा ने वैसी ही कुर्बानी दी जैसे उनके असलाफ ने की थी? अगर हमें इस जिम्मेदारी का एहसास है तो याद रखिए पूरी दुनिया और पूरी दुनिया के बातिल अफकार मजाहिब के सामने हम साहेब हक हैं, हमारे पास अल्लाह तबारक व तआला ने वो अमानत दी है जिसकी जिम्मेदारी पूरी की जाए तो दुनिया के बातिल परस्तों को हक की रोशनी मिल सकती है। अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है कि वो हमें हक पर चलने वाला सिपाही बनाए, अपनी तारीख से जुड़ने की हमें तौफीक अदा फरमाए, और कुरान और सुन्नत की सच्ची खालिस तालीमात को जिसकी आज दुनिया को जरूरत है, दुनिया और आखिरत की कामयाबी जिसमें मुजमर है तमाम लोगों के लिए, हमें वो हमारे पास वो अमानत है, अल्लाह तआला हमें उसकी कदर करने की तौफीक अदा फरमाए, उसका हक अदा करने की तौफीक अदा फरमाए, दूसरों तक पहुंचाने की तौफीक अदा फरमाए, और उसकी बरकत से परवरदिगार हमें दुनिया बरज़ख़ और आखिरत के हर किस्म के अज़ाब और फितनों से महफूज रखे। अकूल कौली हाज़ा व अस्तग़फिरुल्लाह लि व लकुम व लिसाइरिल मुस्लिमीन व सल्लल्लाहु अला नबीना मुहम्मद।